And before we move on, I would also like to have on stage our very special guest. She is a multi-talented personality. She's done over 65 plus films in multi languages, and she has also been awarded by the Governor of Maharashtra last week because she supports the cause of women empowerment through her movies. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause for Paarthi Hegde. All right, so these gorgeous ladies are here with me, but I would also like to call on the stage the friends, the supporters, the people behind these two gorgeous ladies becoming digital sensations, because bina team ke to kuch nahi ho pata, right? So let's have on stage these young and talented creators. I call them content creators. They are digital stars. Team Damn Fam and Adnan Sheikh and all the friends of Ashna and Khushi to please join me here on the stage, ladies and gentlemen. You see them on the internet, you see them on TikTok, on YouTube, on Instagram, everywhere. These guys are all over. एक बार जोरदार तालियां इन सब के लिए, क्योंकि इन्होंने जो इंटरनेट पे धमाल मचाया है सबने, हाँ, पूरा इंडिया, पूरा वर्ल्ड इन सबको देखता है. So can we have all the friends? Please ask them to join us. Take the names. बिना नाम लिए वो नहीं आने वाले हैं. Clyde and Mihir, please come here. Mihir and Clyde, please join us. ईशा, प्लीज जॉइन अस. शर्माओ मत, इंटरनेट पे तो बड़ी बड़ी वीडियोस बनाते हो. हाँ, आई हर्ड यू गाइज मेक वीडियोस इन 3 to 5 seconds. आई दैट्स अ फास्टेस्ट टाइम वीडियो ना, 15. बट यू टेक लाइक प्रेप टाइम बहुत कम होता है, लाइक 3 to 5 seconds, 10 seconds. यू जस्ट क्रिएट एन आइडिया एंड यू मेक अ वीडियो. इट्स ऑलवेज अ ग्रेट फीलिंग व्हेन द क्रिएशन इज ऑन स्क्रीन एंड द क्रिएशन इज योर क्रिएशन, देन इट इज मोर फन. थैंक यू. सो गोलकेरी इज अ वेरी cute concept, cute movie about relationships, parents and youngsters who have a lot of mixed feelings when they just are about to get engaged and from engagement to marriage. And it's a wonderful concept which the whole team of Parthiv Gohil and Mansi Gohil has worked on. It's a beautiful story, and in the story we have a very cute peppy number called as Soni Gujaratni, and this song has been sung and featured by the only Mika Singh, and Ashna Hegde and Khushi Hegde has got to perform in it. So I feel very lucky that they are part of this song, and it's a wonderful team effort that they have done. Thank you so much. Wonderful. So would you tell us more about the movie? Tell me about the film, the Gujarati film that we all are looking forward to see. The film's name is Godkeri, as she said, and it stars Malhar and Mansi, who are amazing actors. And Ashna and I are so thankful that we got to be in the song with them and like just dance with them, and it was a great time. Wonderful. तो गाने का वीडियो तो बहुत जल्द आउट होने वाला है, which has both of you gorgeous ladies. But tell me, how was it shooting with Mika Singh? It was unreal, actually. The way that he is so grounded and humble was something that stood apart, and he was very helpful. He kept checking in if we were okay, and yeah, it was a very good time shooting with him. Wonderful. So अब जो तुम्हारे सब ये दोस्त आए हैं तुम्हारे यहाँ पे आसपास, तुम्हारी टीम है जो इंटरनेट पे धमाका करती है, I want to know one word from you guys each which is unique about both these girls. ठीक है, पर तुम एक दूसरे का आंसर कॉपी नहीं कर सकते. हाँ, okay, we'll go this way. Come. खूबसूरत. Really very beautiful. Beautiful. The best. How well they complement each other. That's a sentence, but we take it. Let's have one more. One more. Tall. ठीक है, इसको यूनिक बोलना था तो उसने अपनी तरफ से बोल दिया. ओके, लेट्स गो दिस वे. या योर नेम एंड वन एडजेक्टिव फॉर बोथ ऑफ देम. हाय, माय नेम इज संकेत मेहता. उन सब ने सब खत्म कर दिए. सोच लो से एवरीथिंग. हार्ड वर्किंग, ब्यूटीफुल, या टॉल. हम पास है. हाय, माय नेम इज अनिल शर्मा एंड देयर पर्सनालिटी इज अमेजिंग. Personality. Very good.
medium, but both of them are very different but same at the same time. I've been seeing your content for a long time now, and I think they are very different, but they complement each other very well. Don't like. One, two, three, four. और वैसे मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि पाखी जी एक टैलेंटेड एक्ट्रेस तो है ही, पर ये दूसरों को काम देने में भी बहुत दिलचस्पी रखती है. बिकॉज शी इज ऑल्सो द को फाउंडर ऑफ बियॉन्ड म्यूजिक, द कंपनी बिहाइंड दिस वंडरफुल इवनिंग, एंड ये नए टैलेंट को भी प्लेटफॉर्म देते हैं. सो विच इज अ वेरी गुड थिंग, एंड वी ऑल थैंक यू फॉर दैट मैम. कैन वी हैव द केक प्लीज? जैसा कि आपने पूछा कि मुझे 50 साल हो चुके हैं, ये बात तो पूरी सही है कि 50 साल हो चुके हैं, और मैंने कई सिंगरों के मैं पर्सनल पीआरओ भी रहा हूं, और आज मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि आज 2020 का ज़माना है, और ये 2020 का ज़माने में अगर खुशियां ना मिले तो बात अधूरी रह जाती है. और ये जो गोड़ केरी है जिसको स्वीट अचार बोलते हैं, यह आने वाले कल का स्वीट अचार है. मुझे लगता है हाई क्लास से लेके सुपर क्लास तक के हर कोई इसको लाइक करेगा. बेस्ट ऑफ लक, बोथ ऑफ यू. हमने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ होगा कि हमें मीका सिंह एंड इतनी ग्रेट कास्ट के साथ काम करने मिलेगा, विच इज़ अ वेरी बिग अपॉर्चुनिटी फॉर अस, एंड हम बहुत ग्रेटफुल हैं कि हमें ये चांस मिला. ये खुशी का भी फर्स्ट म्यूजिक वीडियो है, सो आई एम वेरी हैप्पी कि मुझे इसके साथ भी काम करने मिल रहा है ऑन हर फर्स्ट प्रोजेक्ट. मैं सो एक्साइटेड, देयर आर सो मेनी पीपल हु हैव कम आउट टू सपोर्ट अस, मैं सो थैंकफुल, सो ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग. Actually, they were friends with my mom, and they wanted two sisters or two people that looked very similar to play the part. And हमें बहुत लोग बोलते हैं कि हम बहुत similar दिखते हैं, इसी reason से हमें pitch किया गया, और उन्हें हमारा काम पसंद आया, हमारा profile पसंद आया, इसीलिए उन्होंने हमें choose किया. In the day of the shoot, but like even before the shoot and like when we were shooting, she was constantly messaging us, on call with us, making sure everything was okay. She was giving us like, you know, little tips that we could, that's useful for like the shoot. So she was a very big help. उन्होंने तो हमको गुड वर्क या गुड जॉब भी बोलते तो बहुत बड़ी कॉम्प्लीमेंट होती, बट उन्होंने एक्चुअली हमको बोला कि उनको हमारा काम पसंद आया, और उनको लगा कि हम काफ़ी हार्ड वर्किंग हैं. सो इट वॉज अ वेरी एक्साइटिंग फीलिंग टू हियर दोज थिंग्स फ्रॉम हिम, एंड ही इज सो हम्बल. ही यूज्ड टू कम टू अस लाइक यू नो बिटवीन शॉट्स एंड से लाइक यू नो यू आर लाइक डूइंग अ गुड जॉब एंड लाइक चेक इन ऑन अस, एंड इट वाज जस्ट वेरी अमेजिंग टू वर्क विद हिम. Fun experience because being on set itself मेरे को बहुत मज़ा आता है, but one memory I have is हमारी जो outfit थी in the music video was very कैसे बोलूँ मैं, हमें बहुत problematic outfit मिला था, but yes by the end of the shoot हमारे पूरे body पे scratches marks ये वो सब था, but it was worth it. आप देखो के video में worth it है. I think one thing that I can remember is shooting those dance steps at 3 in the morning. Yeah. And we were so tired, but like, you know, once you get in front of the camera, like your mood changes. Completely. And it was like so new to like both of us to work with such a big crew and the cast. I think main thoda frequent hu with dance and also mera picking up pace was very normal, but actually khushi ka first time tha and main काफ़ी सरप्राइज थी कि वो बहुत जल्दी इन कंपैरिजन पिकअप कर रही थी, बिकॉज मैं एक्चुअली एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि वो इतनी क्विक रहेगी. आई थिंक बोथ ऑफ अस लाइक डिड इट लाइक इक्वली वेल. दे वर वेरी सपोर्टिव. मुझे फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द शूट मुझे मैसेजेस आ रहे थे फ्रॉम एवरीबडी चेकिंग इन के सब शूट ठीक चल रहा है, दे वर विशिंग मी गुड लक, एंड एज यू कैन सी यहाँ पे सब प्रेजेंट है टू ऑब्वियसली सपोर्ट. Yes. It was a lot of
जब कार्तिक के साथ शूट कर रही थी हम थ्रू आउट हंस रहे थे और कुछ करने के लिए नहीं था हमारे पास वहाँ पे, सो एवरी टेक दैट वी वर डूइंग हम बस हंसी रहे थे. आई थिंक हार्ड वर्किंग एंड फनी. वैलेंटाइन डे प्लान है कि मैं इसको दिनों के लिए लेके जाऊंगी. वी आर ईच अदर्स वैलेंटाइन. अगर मेरे कंट्रोल में होगा डेफिनेटली हो पाएगा, बट ऑफकोर्स हम एक राइट अपॉर्चुनिटी एंड एक राइट गाने के लिए वेट करेंगे डेफिनेटली. समबडी दैट वांट्स टू पिच अस टुगेदर, बट या डेफिनेटली हम एक्साइटेड है उसके लिए. करेक्ट. ऑफकोर्स एज आई सेड अभी संकेत के बारे में भी, मैं मानव के साथ भी ऑफकोर्स डेफिनेटली काम करना चाहूँगी बिकॉज शूटिंग वॉज अमेजिंग. वी वर ओनली लाफिंग थ्रू आउट, सो काम काम फील ही नहीं होता है. सो डेफिनेटली ऑफकोर्स आई वुड बी एक्साइटेड टू डू अनदर प्रोजेक्ट. प्लान करने वाले हैं इस बार बिकॉज आपने देखा होगा कि हम बहुत ट्रिप्स कर चुके हैं. तो इस टाइम हम शायद एक अच्छे से डिनर पे जाएंगे और बस. आई वुड ओनली वॉन्ट टू से के आई एम फॉर एवर ग्रेटफुल, फॉर एवर इन ऑफ एवरीथिंग दैट यू गाइज डू फॉर अस, फ्रॉम मेकिंग एडिट्स टू चेकिंग आर अपडेट्स, फ्रॉम सीइंग आर वीडियोज टू फॉलोइंग, लाइकिंग, कमेंटिंग, शेयरिंग, एवरीथिंग दैट यू डू, आई एम फॉर एवर ग्रेटफुल फॉर दैट. सो थैंक यू सो मच एंड आई लव यू. Just a very, very big thank you from both of us for supporting us, yeah. For commenting things. We're always like, you know, checking up on what people are commenting and so much love that we get. So thank you so much. आई थिंक वैलेंटाइंस डे पे मैं ये कहना चाहूँगी कि कपल्स के साथ जाते ही है, इस टाइम आप अपनी गर्ल फ्रेंड्स या अपने बेस्ट फ्रेंड्स के साथ मनाओ. यू कैन टेक योर सेल्फ टू डिनर, वाई नॉट. थैंक यू सो मच. हाँ जी, मैं वीडियो देख चुका हूँ इसके एंड मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया. गाना बहुत बड़ा है बिकॉज मिक्का सर ने गाया एंड मैं बहुत ही, जब मैं वीडियो देख रहा था मैं बहुत ज़्यादा खुश था बिकॉज आशना प्लस खुशी दोनों है उसमें एंड खुशी का फर्स्ट सॉन्ग है. तो आई वॉज वेरी वेरी हैप्पी एंड लाइक वेरी वेरी प्राउड ऑफ देम कि एकदम से इतना बड़ा उनको स्टार्ट मिला, किक मिली है दोनों को. एंड वीडियो मैंने इतना अच्छा परफॉर्म किया है, आशना तो मेरे को पता ही है बिकॉज मैंने उसके साथ वर्क किया हुआ है. इज अ वेरी गुड परफॉर्मर एंड अ डांसर टू. एंड खुशी का वॉज सरप्राइज की पहली वीडियो में लग ही नहीं रहा कि उसकी पहली वीडियो है. शी हैज डन सच अ ग्रेट जॉब. बहुत ही ज़्यादा क्लोज बिकॉज मैं इनको 2-3 साल से जानता हूँ. आशना तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है एंड हम रोज़ चिल साथ में ही करते हैं सारे फ्रेंड्स. एंड खुशी भी बहुत क्लोज है हमारे क्योंकि हम जब भी कुछ गैदर होते हैं तो हम सब साथ ही होते हैं, तो दे आर लाइक फैमिली टू मी. डेफिनेटली मैंने आशना के साथ म्यूजिक वीडियो भी फर्स्ट उसी के साथ आशना के साथ की थी एंड मेरा फर्स्ट कैलेंडर शूट जो अमित खन्ना सर के साथ था वो भी हमने साथ में किया. तो मेरा लकीली हम दोनों एक दूसरे के लिए बहुत लकी हैं. तो यार थैंक यू जो जिन्होंने भी वो प्यार दिया उस वीडियो को, तो थैंक यू सो मच. नहीं अभी तो मैं अपने आप पे वर्क कर रहा हूँ. 2020 इज़ ऑल अबाउट मी ट्रांसफॉर्मिंग मी इन अ बेटर वर्जन. तो मैं अभी अपने आप पे काम कर रहा हूँ, जब रेडी हो जाऊँगा तो डेफिनेटली यू विल सी समथिंग सून. वैलेंटाइन डे मोस्ट प्रॉब्ली मैं हमेशा अपनी मॉम के साथ ही मनाता हूँ बिकॉज शी इज़ माई वैलेंटाइन फॉर एवर. अभी तो मैं उनके साथ ही मनाने का सोच रहा हूँ. मोस्ट प्रॉब्ली आई गो टू माई होम. I'm like very lucky कि मेरे को इतने बड़े बड़े लोगों के साथ मिलने का मौका मिल रहा है. तो आदित्य सर invited many influencers वहाँ पे and he wanted to know कि हम सबके reviews क्या हैं because we keep on traveling to different places. तो he wanted to know कि कैसे हम महाराष्ट्र टूरिज्म को और प्रमोट कर सकते हैं and कैसे और चीज़ें कर सकते हैं जिससे कि लोग अट्रैक्ट हों महाराष्ट्र की तरफ. तो इट वॉज अ वेरी फन सेशन सर के साथ, बहुत ही ज़्यादा बातें करने को मिली, बहुत कुछ सीखने को मिला उनसे. तो इट वॉज ग्रेट मीटिंग विद हिम एंड हमने भी अपने रिव्यूज़ बताए उनको कि क्या क्या हो सकता है और
एंड ही इज़ वेरी कीन टू मीट अगेन सबको, तो होपफुली दोबारा उनसे मिलेंगे एंड अपने रिव्यूज बताते रहेंगे उनको कि जहाँ भी उनको ज़रूरत पड़ेगी हम तो उनके लिए हमेशा वहाँ पे हैं. थैंक यू. जैसे मीका हमेशा बोलता है कि सारे उसकी नकल करते हैं, इस बार मीका ने मेरी नकल की है. गुजरात दिल लगी कुड़ी गुजराती के बाद उसने कुड़ी गुजरातनी जो है वो गाना गाया, और खुशी और आशना दोनों ने अच्छा परफॉर्म किया है. बहुत बहुत मुबारक, और आपको बहुत बहुत मुबारक कि आपने इतना अच्छा लॉन्च भी किया. और इतने सारे अगर टिकटॉकर उनके साथ है तो गाना जो है वो डेफिनेटली हिट है, और बहुत बहुत मुबारक. वेरी वेरी नाइस परफॉर्मेंस, क्योंकि एक अंदर से जो परफॉर्मेंस होती है ना, दिल की जो परफॉर्मेंस होती है, दिमाग से तो सब लोग परफॉर्म कर लेते हैं, जो दिल से परफॉर्मेंस होती है उसका अलग ही मज़ा होता है. सो आप देखना कि ये एक तो गुजरात है और एक मीका पंजाब है और एक यूपी है, साउथ इंडियन है. बहुत बहुत मुबारक. थैंक यू. इस वाले गाने की मुंडा पंजाबी जिद नाल शराबी, एक मुंडा पंजाबी जिद नाल शराबी, ओनू लवी लवी आखदी दिल लगी कुड़ी, दिल लगी कुड़ी गुजरातनी. थैंक यू. हाँ जी बिल्कुल, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, खुशी का और मुझे का ये गाना सुन के, और मैं आई फ्रॉम माई हर्टियस्ट कंग्रेचुलेशन फ्रॉम माई साइड, और मैं बाखी जी को और खुशी जी को और हृदय जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूँ. हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल. हिज फर्स्ट गुजरात है बिल्कुल, और ऐसा लग ही नहीं रहा कि मीका जी ने पहली बार गुजराती गाया. बिल्कुल बहुत अच्छा ये गाना, और बहुत ही पार्टी एंथम है ये. एंड आई विश एंड आई होप कि दिस सॉन्ग विल डू वंडर्स फॉर ऑल ऑफ देम हु इन्वॉल्व इन दिस सॉन्ग. मेरा अभी मनमर्जिया में मैंने दो गाने उसमें गाए थे, उसमें से गाना है काला ना सफेद है, काला ना सफेद है इश्क दा रंग यारा, ग्रे वाला शेड हो इश्क नजरिया, नजरिया बदले ने रोमांस दे तेवर, इश्क नजरिया नजरिया, इश्क नजरिया गलतियां जे हो भी जान कदी सोहिया बोलन दी लोड़ नहीं, सोना हो गए प्यार कभी. थैंक यू फॉर कमिंग हेयर. आई एम सो हैप्पी दैट आप लोग हमेशा मेरी जो भी फिल्में रही है उस वक्त आप लोग आते हैं, कवरेज करते हैं, और काफ़ी पॉजिटिव हमेशा मेरे बारे में लिखे हैं. मुझे कभी भी मीडिया ने लेट डाउन नहीं किया है, बहुत सपोर्ट दिया है. तो आई एम सो हैप्पी दैट आप सब लोग यहाँ पर आए और आज आशना और खुशी के लिए अपनी ब्लेसिंग्स भी दे रहे हैं, और एक पॉजिटिविटी मुझे नज़र आती है जब भी आप लोग जुड़ते हैं. थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट फॉर कमिंग. टू टेल यू फ्रेंकली, जब ये सवाल उठा कि ओके वी वॉन्ट टू डू समथिंग इन द मीडिया फील्ड, तो मेरा सबसे पहले ये सवाल था कि आपके अपने फैंस कलेक्ट करना या फैंस होना ये बहुत बड़ी बात है, इसके लिए भगवान की मेहर आपके साथ में होनी चाहिए कि आप में उस तरह की जो कला है उस प्लेटफॉर्म पे आप उसको लेके जाओ और लोगों के दिल में अपने लिए अपने टैलेंट पे जगह बनाओ. तो सबसे पहले तो आप लोग कुछ करके दिखाइए, फैंस इकट्ठा करके दिखाइए, तो मैं मानूं कि हाँ आप लोग उतनी मेहनत उतनी डेडिकेशन, क्योंकि हमारी ग्लैमर इंडस्ट्री दिखने में बड़ी ग्लैमरस है लेकिन इसके पीछे जितनी शिद्दत और जितना डेडिकेशन चाहिए वो आज मुझे लगता है यंगस्टर्स उतना ला पाएंगे नहीं ला पाएंगे, इस बात को लेकर हमेशा दुविधा रहते हैं, क्योंकि घर में हमेशा पैम्पर्ड होते हैं, घर के बाहर जाके जब प्रूफ करो तब लोहा मनवाए हो ये बात साबित होगी. एंड आई वॉज वेरी सरप्राइज्ड
जब कहीं ना कहीं शुरुआत में टिकटॉक फन और मस्ती के हिसाब से शुरू किया गया, उसका हमेशा एम रहा है कि शी वॉन्ट्स टू बी अ वेरी बिग ब्लॉगर, और वो ब्लॉगिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट रख रही थी। तो जब उसने टिकटॉक शुरू किया, फ्रेंड्स हुए और काफ़ी अच्छा उनका ग्रुप हुआ, अच्छा कंटेंट क्रिएट करने लगी और लिखने लगी, तो चीज़ें समझ में आने लगी कि ओके, उसको फिल्मिंग की समझ है, एडिटिंग की समझ है, उसको जो इंटरेस्ट है वो राइट डायरेक्शन में है। एंड देन आई स्टार्टेड लुकिंग आउट फॉर गुड अपॉर्चुनिटीज विच वुड रियली टेक हर ऑन अ डिफरेंट हाइट। एंड टू माई सरप्राइज, पार्थिव जी की, पार्थिव गोहिल जिनकी ये फिल्म है सोलसूत्रा प्रेजेंस गोलकेरी, इट इज़ अ गुजराती फिल्म, बट फॉर द फर्स्ट टाइम उन लोगों को ये था कि इस फिल्म में हम लोग कुछ एक पेपी नंबर रखना चाह रहे हैं जो कि मोर ऑफ हिंदी नोट पे होगा लेकिन पूरी गुजरात की होगी। तो जब ये सोचा गया, मैंने देखा कि उनका सेटअप बहुत प्यारा था। मूवी में भी अगर देखेंगे तो उसमें मानसी पारिक जी है जो बहुत अच्छी परफॉर्मर रही है, उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्में जैसे उरी जैसी फिल्में की है और परफॉर्मेंस से प्रूव किया है। मल्हार ये गुजरात से बहुत ही टैलेंटेड परफॉर्मर एक्टर रहे हैं जिनका बहुत बड़ा नाम है। पार्थिव जी इन हिमसेल्फ ही हैज़ अ वेरी बिग नेम एज अ सिंगर, सो आई वॉज वेरी इम्प्रेस्ड विद द होल सेटअप। एंड टू टॉप इट ऑल, वी हैड द ओनली वन, द ग्रेट सिंगर दैट वी हैव इज मीका सिंह, जिनके लिरिक्स भी है, जिनका ये गाना भी है और गाने में उनके बोल और सिंगिंग भी है। तो मैंने कहा ये तो सब सोने पे सुहागा वाला इक्वेशन हो गया है फॉर देम टू वेंचर ऑन टू सिल्वर स्क्रीन, एंड दैट्स हाउ वी वेंट अहेड विद द सॉन्ग। एंड वेरी सून यू विल सी दैट ग्लिम्स ऑफ द सॉन्ग ऑल्सो। लेकिन मैं ज़रूर कहूँगी कि गोलकेरी का अभी जो फिल्म का वर्जन निकला हुआ है सॉन्ग का, वो आप लोग ज़रूर देखिएगा। ये फिल्म भी बहुत ही प्यारी है, इट्स ऑल अबाउट रिलेशनशिप्स एंड किस तरीके से एंगेजमेंट टू रिलेशनशिप में मतलब चेंजेस होते जाते हैं, शादी तक क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है और किस तरह से मन मुटाव होता है यंगस्टर्स में, पेरेंट्स किस तरह से मनाने की कोशिश करते हैं। तो एवरी फैमिली कैन रिलेट टू दिस फिल्म, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट एंड आई रियली कॉन्ग्रेचुलेटेड देम दैट दे केम अप विद समथिंग लाइक दिस एज देयर फर्स्ट फिल्म। सो आई वॉज वेरी हैप्पी एंड आई थिंक देर कुड बी नो परफेक्ट ब्रेक दैन दिस, बिकॉज आई थिंक विथ वीडियो एल्बम एंड यू लॉन्च यू गेट टू नो वेदर दे आर टैलेंटेड और नो, एंड आई थिंक एवरी एक्सप्रेशन ऑफ देयर्स टेल्स मी दैट आई एम श्योर दे विल डू सम नॉइज अबाउट देमसेल्व्स इन द इंडस्ट्री, एंड ऑफ कोर्स दैट विल बी पॉसिबल विथ ऑल योर ब्लेसिंग्स। एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड थैंकफुल दैट यू ऑल हैव कम हियर और आप लोगों ने अपना वक्त दिया। थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट। मुझे लगता है कि बच्चे अपने घर में ज़्यादा पैम्पर्ड रहते हैं, जब वो बाहर जाकर काम करते हैं और उसको सफ़र को वो अपनी टैलेंट पे, अपने हार्डवर्क पे करते हैं, तो उसका मज़ा एक अलग होता है। सो आई वुड रियली वॉन्ट एनी पेरेंट जो भी मतलब बिजनेस अपना रखते हैं, वो अपने घर में बिजनेस जो करते हैं, उनको बच्चों को पहले आप बाहर ग्राउंड लेवल से काम करने दीजिए, ओनली देन दे विल अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस एंड वैल्यू फॉर मनी। और मुझे लगता है कि उससे एक बेसिक ग्राउंडेड नेचर इंसान को समझ में आता है कि आपको कैसे शुरू करना है, कैसे सबसे प्यार से रहना है। ये चीज़ें मुझे लगता है जब आप बाहर जाते हो, लोगों से मिलते हो, तभी आपको समझ में आता है। तो मुझे लगता है ये उनके लिए परफेक्ट ब्रेक है और इससे बेटर चीज़ नहीं हो सकती है कि वो अपने टैलेंट पे जो करें, मुझे उसमें सबसे बड़ी खुशी होगी। यस, आई रीडिस्कवर्ड माई सेल्फ एज अ सिंगर विद अ सॉन्ग कॉल्ड डायमंड रिंग। हमने बियॉन्ड म्यूजिक में काफ़ी हमारे टैलेंट्स हैं, तो वी ट्राइड पिचिंग वन ऑफ अ गुड फ्रेंड संजीव चतुर्वेदी जी एंड अजय केसवानी जी, और उनके ये फिल्म में उनके बेसिकली एल्बम में ये गाना जा रहा था। एंड दे रियली लाइक माई वॉइस बिकॉज इट वॉज डिफरेंट एंड आई स्टार्टेड माई जर्नी एज अ सिंगर। सो या आई एम नथिंग, आई एम नो वन, बट विथ द लव ऑफ एवरी वन ऑलवेज देर इज सम काइंड ऑफ अप्रिसिएशन दैट आई एंड अप गेटिंग। ये मेरे अच्छे कर्म है, यही मैं कहूँगी। थैंक यू सो मच। वैलेंटाइन डे मैं नहीं सोचती हूँ कि सिर्फ लड़का और लड़की के लिए है, मुझे लगता है वैलेंटाइन डे एक माँ और बेटे के बीच में भी होता है या माँ और बेटी के बीच में भी होता है। वैलेंटाइन डे उसके लिए होता है जिसको आप प्यार करते हैं, प्यार सिंबल हर एक पे जाता है। तो आई वुड जस्ट से दैट ऑल द सॉन्ग्स ऑफकोर्स दे डू रॉक, बट वैलेंटाइन डे इज़ अ वेरी गुड एक्सप्रेशन जहाँ पर आप अपने प्यार का सिर्फ इजहार करते हो। सो हैप्पी वैलेंटाइन डे टू एवरी वन, ऑल ऑफ यू।
आशना और खुशी बहुत अच्छी लगी है सॉन्ग में, बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है, सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, एंड वी ऑल आर सो प्राउड ऑफ यू, बहुत press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.